चलिए अब हम शुरू करते हैं। ठीक है, देखिए प तो हम दबा ही चुके हैं, प लिख चुके हैं हम, और हम लिखेंगे ज। तो ज के लिए सॉरी र के लिए हम जे वाला बटन दबाएंगे। ये हो गया हमारा र। ठीक है, इसके बाद अब हम फिर वापस हमें लिखना है प। तो प के लिए हमें वापस एच का बटन प्रेस करना पड़ेगा, इंग्लिश कीबोर्ड टाइपिंग का प। नीचे मात्रा के लिए पू लिखने के लिए हमें यूज करना पड़ेगा जी का बटन। ये हो गया हमारा पू। इसके बाद हम एच प्रेस करेंगे, ये हो जाएगा हमारा पी। उसके बाद हमें एफ प्रेस करना पड़ेगा मात्रा के लिए। जो मात्राएं हैं हमारी वो लेफ़्ट हैंड पे मिलेगी, हमें ये ध्यान रखना है। ठीक है, ये होने के बाद अब हम स्पेस दबा के लिखेंगे रू। अब की बार हमारा रू है ना लिखने के लिए, तो इसके लिए हमें जे दबाना है। जे दबाया हमने, ये हो गया र। और इसकी मात्रा कहाँ से लगेगी हमारी, ये ग्रीन शो कर रहा है हमारा, देखिए जी। ठीक है, इसके बाद फिर हम वापस लिखेंगे र, क्योंकि हमें री लिखना है। मात्रा फिर वापस वही लेफ्ट हैंड पे जे दबा के। ठीक है, अब फिर हमें लिखना है क्या, प के लिए फिर वही हमने एच दबाया। देखिए एच दबाया, स्पेस दिया। अब हमें क्या लिखना है, र के लिए फिर हम जे दबाएंगे, र आ गया, स्पेस दिया। ठीक है, और अब जो है हमें क्या लिखना है, पू। ठीक है, तो हमने लिखा एच दबाया, और नीचे मात्रा के लिए हमने जी दबा दिया। ये हो गया हमारा पू। ठीक है, इसके बाद स्पेस दिया हमने, फिर हमें लिखना है प। अब हमें क्या लिखना है, पी। ठीक है, तो पी लिखने के लिए पहले हमें लिखना पड़ेगा एच दबाना पड़ेगा ताकि हम प लिख सकें। और फिर हमने लेफ़्ट हैंड पे दबाया अपना मात्रा के लिए एफ़, और ये हमारा हो गया हमारा पी। ठीक है, इसके बाद फिर वापस हमें आपकी बार लिखना है रू लिखने के लिए पहले लिखना पड़ेगा हमें ये रू। एच दबाया हमने, रा लिखा। ठीक है, अब मात्रा लगाने के लिए नीचे की हमने यूज़ किया जी इंग्लिश का। ठीक है, इस तरह से हम प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है।